जय श्री राम दोस्तों। पूरे हिंदुस्तान में किस प्रकार जिहादियों ने यति नरसिंहानंद जी के बारे में पोस्टर लगाई और रोडों पे पोस्टर लगा के और जूतों से उस पर रौंदा गया, मारा गया, पुतले जलाया गया। यह सिर्फ एक इंसान का, एक व्यक्ति का अपमान नहीं हो रहा है, बल्कि पूरे हिंदू और हिंदू समाज की अपमान हो रही है। और मुझे तो ये नहीं समझ में आ रहा है, जितने साधु संत हैं या हरिद्वार में कुंभ मेला लगा हुआ है, वहाँ सब लोग आ रहे हैं, कुंभ स्नान कर रहे हैं। क्या उनके साथ एक दिन ऐसा नहीं होगा? आखिर क्यों? जब इनके इस्लाम के मुताबिक कह रहे हैं कि शरिया कानून होता तो गला काट देते। सर तन से जुदा, सर तन से जुदा। ठीक, गुस्ताखे नबी की एक ही सजा, सर तन से जुदा, सर तन से जुदा। सोचो। और इनके कुरान में तो ये भी लिखा है कि जितने मुसलमान हैं उसको छोड़ा के जितने भी गैर धर्म के लोग हैं सारे काफिर हैं। तो आपको ऐसा क्यों लगता है कि आप बच जाओगे? आज कोई आवाज़ नहीं उठा रहा है, चंद कुछ लोग हैं। और एक सुदर्शन न्यूज का मैं धन्यवाद देता हूँ कि वो हर वक्त हिंदुओं और हिंदू के साधु संतों के लिए तत्पर रहते हैं, खड़ा रहते हैं और बड़ी जोरदार तरीके से समर्थन देते हैं, टीवी पे दिखाते हैं, लाइव दिखाते हैं। तो उनका मैं बहुत धन्यवाद करता हूँ। और मैं जी न्यूज़ देख रहा हूँ या RTV देखता हूँ, तो उनसे भी मैं कहना चाहता हूँ कि आप सब भी इस मुद्दों को उठाइए और दिखाइए किस प्रकार यति नरसिंहानंद जी के बारे में अपमानजनक बातें हो रही है। और लाखों लाखों लोग रोड पे निकल जा रहे हैं और बस एक ही बात कह रहे हैं कि गुस्ताखे नबी की एक ही सजा, सर तन से जुदा, सर तन से जुदा। तो सोचो इनकी मानसिकता क्या है। आज यति नरसिंहानंद जी को कुछ हो जाता है तो क्या होगा? अब सरकार को भी इस बात को सोचना चाहिए, किस प्रकार से खुलेआम चैलेंज कर रहे हैं और संविधान को ना मान के शरिया कानून की बात कर रहे हैं। तो सरकार कुछ करे, नहीं तो बहुत जल्द बहुत खराब स्थिति आ सकती है। जय श्री राम दोस्तों। हर हर महादेव।